क्या आपके कानों की एज आपकी एज से मैच करती है? इस साउंड को सुनिए और आपको अपने ईयर्स की हेल्थ के बारे में पता चल जाएगा। तो अभी जो आपने सुना, ये साउंड को अलग अलग फ्रीक्वेंसी में प्ले किया जा रहा था, क्योंकि ह्यूमंस के ईयर एज के साथ साथ कुछ फ्रीक्वेंसी के साउंड को इग्नोर करना स्टार्ट कर देते हैं। तो आपको साउंड के कौन से लेवल पे आवाज आना